गाइस या अमीर आदमी अपने सारे बेईमानी वाले पैसे को कार के बोनट के अंदर छुपाने लगता है। तभी इसका दोस्त आते हुए बोलता है एक क्या कर रहे हो। तभी यह लड़का बोलता है जल्दी जल्दी पैसे को छुपा लो, हमारे सारे पैसे के बारे में सरकार को पता चल गया है, कभी भी पुलिस आ सकता है। पर तभी यह बेईमान आदमी बोलने लगता है अपने दोस्त से कि इस सारे पैसे के बारे में तुम किसी को मत बताना और बोलना कि मैंने कुछ नहीं देखा लेकिन एक क्या। तभी वहाँ पर पुलिस पहुँच जाता है और बोलने लगता है कि तुम्हारी गाड़ी तो अच्छी है, जल्दी से चलाने दो। फिर क्या वीडियो में जो आगे इन पैसों और इस बदमाश लोगों के साथ हुआ वह देख लेने के बाद आपके तो होश ही उड़ जाएंगे। पर वह देखने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को भी एक लाइक कर देना और कमेंट के अंदर अपना नाम भी लिख दो। बाकी का जो पैसे के साथ हुआ पार्ट 2 में देखना।